Good morning, class 4 students. Welcome back to online class. Well, I'm your computer teacher and today I'm welcoming you on third terminal online class. Okay, so students, open your computer book, turn to page number 37, chapter number 7. Turn to page number 37 and chapter number 7, keyboard. So through this chapter, we will learn about the keyboard and the various types of keys and functions. The keys like numeric key, alphabetic key, special key or arrow key. Okay, so good morning class 4 students, main aap sabhi ka swagat karta hoon third terminal online class mein. Aaj hum log computer ki book padhenge, to mere sath khuliyega page number 37 chapter number 7 keyboard. Page number 37 chapter number 7 keyboard. So is chapter mein hum log seekhenge keyboard ke bare mein, उनकी कीज के बारे में और उनके फंक्शंस के बारे में, मतलब कीबोर्ड में कितनी कीज होती हैं, किस टाइप्स की कीज होती हैं और उनका इस्तेमाल क्या है, उनका फंक्शन क्या है. ठीक है, तो इन सब चीजों को आज हम लोग इस वीडियो में सीखेंगे. ठीक है, तो शुरू करते हैं आज की वीडियो क्लास. So okay now students, on previous class we already read half of the chapter. We read till page number 41. So on previous class we already read till page number 41, है ना? वहाँ तक हम लोगों ने पिछली क्लास में हम लोगों ने पेज नंबर 41 तक पढ़ लिया था. तो आज की वीडियो जो क्लास है, इस क्लास में हम लोग इसके आगे पढ़ेंगे. ठीक है, तो हम लोगों ने एस्केप की, आल्ट की, न्यूमेरिक की, ये सब पढ़ लिया था पेज नंबर 41 तक, है ना. डिलीट की यहां तक पढ़ा था, डिलीट की, स्पेस बार, और टिल पेज नंबर 40 तक पढ़ा था. 41 हम लोग आज पढ़ेंगे. इसके बाद के सारे चैप्टर्स, सारे लेसन्स, सारा जो है उसको हम लोग आज पढ़ेंगे. ओके, सो नाउ ओपन योर बुक, पेज नंबर 41. टर्न टू पेज नंबर 41, पेज नंबर 41 तक पे चलिए. फर्स्ट है एस्केप की. एस्केप, आई एम गोइंग टू रीड दिस चैप्टर, मैं इस चैप्टर को रीड कर रहा हूं और आप मेरे पीछे पीछे रिपीट करेंगे, सो दैट यू विल प्रोनाउंस करेक्टली. मेरे पीछे पीछे बोलिए ताकि आप सही सही प्रोनाउंस कर पाए. ओके, सो फर्स्ट इज एस्केप की. एस्केप स्टैंड्स फॉर, ESC स्टैंड्स फॉर एस्केप. दिस की इज यूज्ड टू cancel a command or operation. Next is alt key. Alt stands for alternate. Alt key is used in combination with other keys too, with other keys to select commands from the menu. Numlock keys. Num stands for numeric or number. Numlock key is used to activate the numeric keypad of keyboard. Okay, turn to next page. Home key. Home key returns to the beginning of the line, document, page, cell or screen of where cursor is positioned. Enter key. Enter key is used to move the cursor to the next line before reaching the end of the current line. We have to press the enter key. End key. End key is used to move the cursor to the end of the line, document, page, cell or screen of where the cursor is positioned. Now turn to next page.
page up key. Page up key is used to move the page up. Page down key. Page down key is used to move the page down. Arrow key. These keys are used to move the cursor in four directions. Left, right, up, and down. Now turn to next page. Okay, now till here we finish. We finish all the chapter. Okay, so I'm going to explain everything in Hindi. So हम लोगों ने ये chapter complete कर लिया. See, chapter is completed. तो अब इसको मैं हिंदी में explain कर दे रहा हूँ ताकि आप सही से समझ पाएं. So first is escape key. Escape key, ESC key. ESC key जो है वो सबसे ऊपर में, देखिए सबसे ऊपर में रहती है. यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर में और सबसे फर्स्ट की कहलाएगी escape key. This key is used to cancel a command or operation. और इसका इस्तेमाल क्या किया जाता है, कोई कमांड को कैंसिल करने के लिए या फिर कोई चीज को कैंसिल करने के लिए या कोई एप्लीकेशन को एग्जिट करने के लिए, मतलब कैंसिल करने के लिए ये किया जाता है. अल्ट की. अल्ट की का alt जो है वो अल्टरनेट होता है, मतलब कि अल्ट का फुल फॉर्म है अल्टरनेट. सो अल्ट स्टैंड्स फॉर अल्टरनेट. तो अल्ट की इज यूज्ड इन कॉम्बिनेशन विद अदर कीज टू सेलेक्ट कमांड्स फ्रॉम द मेन्यू. तो अल्ट की का इस्तेमाल किया जाता है कॉम्बिनेशन करने के लिए, किसी दो चीजों को कॉम्बिनेशन, जैसे अल्ट कंट्रोल डिलीट अगर हम दबा देंगे तो परमानेंटली डिलीट हो जाएगा. सॉरी, अल्ट कंट्रोल डिलीट दबा देंगे तो फिर हम लोग कुछ खुलेगा, जैसे कि टास्क बार खुलेगा, सॉरी, या फिर अल्ट F4 दबाएंगे तो कोई चीज क्लोज हो जाएगा. तो अल्ट कमांड जो है वो किसी चीज के साथ कॉम्बिनेशन करने के लिए यूज किया जाता है. सो नाउ नम लॉक की. नम लॉक, num stands for numeric or number. यहाँ पे num जो है, num का मतलब होता है numeric या number. So number lock key. Num lock key is used to activate the numeric keypad for off keyboard. तो ये num lock key का इस्तेमाल होता है, ये देखिए यहाँ पे होता है. तो num lock key का इस्तेमाल क्या है कि इसको हम दबा देंगे तो ये कीबोर्ड में जो ये नंबर वाला कीपैड है ये एक्टिवेट हो जाएगा. जैसे नम लॉक की दबाएंगे यहाँ पे एक लाइट जल जाएगी नंबर की और फिर ये कीबोर्ड, यहाँ वाला जो कीबोर्ड है वो एक्टिवेट हो जाएगा. इसको चाहे हम डीएक्टिवेट भी कर सकते हैं, इसको दोबारा से दबा देंगे तो ये डीएक्टिवेट भी हो जाएगा. मतलब यहाँ पे अब 1 2 3 नंबर दबाएंगे तो काम नहीं करेगा. तो इसको स्विच ऑन या स्विच ऑफ करने के लिए नम लॉक की यूज किया जाता है. ठीक है. Now next is home key. So home key returns to beginning of the line, document, page, cell or screen of where the cursor is positioned. So home key, naam se likh raha home key, matlab ghar bhej do. To iska kaam kya hai? Iska kaam ye hai ki cursor kahin bhi page mein kahin bhi ho, usko first line, ekdam beginning line pe pahunchane ke liye ya fir kisi document ke beginning mein pahunchane ke liye ya kisi page ke ya kisi cell ke beginning mein pahunchane ke liye iska istemal kiya jata hai. Jaise hum kai sare cells mein hain, cell number 100 mein hain aur usko 1 number pe lana chahte hain to bas just 1 ek bar home key daba denge to wo seedhe home pe aa jayega, first number cell par. या फिर हम सबसे लास्ट वाली लाइन पर हैं और हम चाहते हैं कि मेरा कर्सर फर्स्ट लाइन पर आ जाए तो बस हमको होम की दबाना होगा, मेरा कर्सर सीधे 1 नंबर लाइन पर आ जाएगा, फर्स्ट लाइन पर आ जाएगा. ठीक है. सो नाउ नेक्स्ट इज इंटर की. इंटर की का बहुत अच्छा, बहुत ज्यादा इस्तेमाल है. इंटर की इज यूज टू मूव द कर्सर टू द नेक्स्ट लाइन बिफोर रीचिंग द एंड ऑफ करंट लाइन. सो इंटर की, जब आप कोई चीज कोई लाइन को बीच में ब्रेक करके नेक्स्ट लाइन में आना चाहते हैं, अगर आप कुछ टाइप कर रहे हैं और उसको ब्रेक करके नेक्स्ट लाइन में आना चाहते हैं तो आप इंटर की दबा करके नेक्स्ट लाइन कर सकते हैं. कभी कभी हमें ऐसी जरूरत पड़ती है कि हमको नेक्स्ट लाइन पे आना होता है. जैसे देखिए होम की लिखें, इसके बाद हमको इंटर दबाएंगे तभी हम यहाँ से लिख पाएंगे, नहीं तो अगर हम कोई भी की कुछ लिखेंगे तो वो होम की के बाद से ही लिखाना शुरू हो जाएगा और तब तक खत्म नहीं होगा जब तक ये लाइन खत्म नहीं होगी, है ना. तो अगर हम न्यू लाइन पे जाना चाहते हैं तो बस
इंटर की दबा देंगे तो हम मेरा जो टेक्स्ट है वो न्यू लाइन पे चला जाएगा, या फिर कर्सर जो है वो न्यू लाइन पे चला जाएगा। ठीक है, इसके अलावा इंटर की का बहुत सारा काम है, जैसे कि माउस की जो लेफ्ट क्लिक का जो भी काम होता है वो काम हम इंटर की से यूज कर सकते हैं। इस चीज को हम आगे देखेंगे हम लोग। ओके, नाउ एंड की। एंड की क्या होता है? देखिए यहाँ पे जो साइड में यहाँ पे छोटे छोटे बटन है ना, ये जो बटन्स हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बटन्स हैं। स्पेशल बटन है ये। तो ये एंड की, एंड की देखिए यहाँ बीच में है। इसमें लिखा होगा end, end. तो end key is used to move the cursor to the end of the line, document, page, cell, screen of where the cursor is positioned. तो जैसे कि home key का काम था cursor को सीधे home पे ले जाना, मतलब सबसे first line पे लेके जाना, उसी तरीके से end key का काम क्या है? एंड पर लेके जाना, मतलब लास्ट पे लेके जाना, एकदम स्क्रीन के लास्ट, लाइन के लास्ट, डॉक्यूमेंट के लास्ट या पेज के लास्ट पोजीशन पे लेके जाना। ठीक है, सो एंड की, होम की, दोनों सेम सेम जैसा काम है, बस होम की का काम है वो शुरू पे लेके जाता है, तो उसका जस्ट अपोजिट काम करता है एंड की, वो क्या करता है उसके लास्ट पे लेके जाता है। तो इससे फायदा क्या है? फायदा ये है कि अगर बहुत बड़ा पेज है उसमें हमको स्क्रॉल करते करते नीचे जाना पड़ेगा या माउस को नीचे स्क्रॉल करना पड़ेगा, तो क्यों नहीं हम सीधे एंड दबाएंगे और सीधे मेरा कर्सर एकदम लास्ट पे पहुंच जाएगा, शॉर्ट हो जाएगा, बहुत कम समय में ये काम हो जाएगा। जस्ट बटन दबाना एंड पे पहुंच गए, बटन दबाना शुरू पे पहुंच गए, तो ईजी हो गया, राइट? गुड। सो नाउ नेक्स्ट पेज, पेज अप की। तो पेज अप की इज यूज टू मूव द पेज अप। देखिए पेज अप की का काम क्या है? वो पेज पलटने के लिए, एक तरीके से ये समझिए पेज पलटने के लिए। पेज अप में क्या होगा कि ऊपर वाला पेज वो होगा, पेज डाउन में मतलब नीचे वाला पेज होगा। तो जो डॉक्यूमेंट होता है वर्ड या एक्सेल या पावर पॉइंट ये सब में, तो ये क्या होते हैं सारे, एक तरीके से समझिए एक के पीछे एक सटे हुए रहते हैं। ये ऐसा ऐसा होता नहीं एक्चुअली, लेकिन ऐसा मीन्स प्रतीत होता है कहिए तो जो सबसे फर्स्ट पेज है, अगर हम पेज अप दबाएंगे तो वो सबसे ऊपर वाला, इससे ऊपर वाला पेज जो करंट पेज है उससे पहले वाले पेज में हम पहुंच जाएंगे, मतलब पेज अप हो जाएंगे। मतलब अगर हम पेज नंबर 3 पे काम कर रहे हैं और हमको पेज नंबर 2 पे काम करना है तो हमको पेज अप दबाना पड़ेगा। ठीक है, तो हम पेज 2 पे आ जाएंगे, और अगर हम पेज नंबर 3 पे काम कर रहे हैं और हमको पेज नंबर 4 पे काम करना है तो हमको पेज डाउन दबाना पड़ेगा, तो हम पेज डाउन पे आ जाएंगे, नीचे वाले पेज पे आ जाएंगे। ठीक है, मतलब 3 के बाद 4 पे आ जाएंगे। दोबारा से दबाएंगे तो उसके बाद वाले पेज, उसके दोबारा दबाएंगे तो उसके बाद वाला पेज, और उसके बाद दबाएंगे तो उसके बाद वाला पेज। मतलब अगर हम 5 नंबर पेज पे काम करना चाहते हैं तो हमको क्या करना होगा, पहले करंट पोजीशन मेरा क्या है, थर्ड पेज पे। अगर हम थर्ड पेज पे हैं और हमको फिफ्थ पेज पे जाना है तो पेज डाउन एक बार दबाना होगा, तो हम 4 पे आ जाएंगे, फिर एक बार दबाएंगे तो सीधे हम 5 पे आ जाएंगे, पेज नंबर 5 पर। ठीक है, तो ये पेज पलटने जैसा है, मतलब एक बार बैक करना या फिर फॉरवर्ड करना। अगर हम पन्ना को, अगर हम राइट साइड वाले पन्ने को पलटे तो हम आगे जाएंगे नेक्स्ट, और अगर हम लेफ्ट साइड वाले पन्ने को पलटे तो हम पीछे की ओर जाएंगे, मतलब फर्स्ट पेज की तरफ जाएंगे, शुरू की तरफ जाएंगे, है ना? तो ऐसा तो सेम टू सेम है। तो पेज डाउन का मतलब समझ गए, पेज अप का मतलब समझ गए। नाउ एरो की। एरो की इज यूज टू मूव द कर्सर इन 4 डायरेक्शन, लेफ्ट, राइट, अप एंड डाउन। तो एरो की का इस्तेमाल किया जाता है कर्सर को ऊपर ले जाने के लिए, नीचे ले जाने के लिए, राइट या लेफ्ट ले जाने के लिए। तो देखिये यहाँ पे जो कीज है ये है ऊपर, ये वाला जो है ये ऊपर ले जाने के लिए है, कर्सर ऊपर चलते चला जाएगा, और इधर वाला करेंगे तो कर्सर इधर जाएगा, इधर वाला बटन दबाएंगे तो कर्सर इधर जाएगा, और इधर वाला बटन दबाएंगे तो कर्सर नीचे जाएगा। आप में से कई लोगों ने कार वाला गेम्स खेला होगा या कार रेसिंग गेम खेला होगा, तो उसमें जैसे नीड फॉर स्पीड वगैरह, तो उसमें कर्सर का यूज है, इस एरो की का यूज है। इसमें कार को आप राइट, लेफ्ट, अप या डाउन कर सकते हैं। अप से होगा एक्सीलरेट, डाउन से होगा स्टॉप, ब्रेक लगेगा, राइट से राइट जाएगा, लेफ्ट बटन दबाएंगे तो लेफ्ट जाएगी आपकी कार, है ना? सो नाउ वी फिनिश दिस चैप्टर, आई होप यू ऑल अंडरस्टैंड। अब हम लोगों ने इस चैप्टर को खत्म कर लिया है, मुझे लगता है कि आप लोग
इस चैप्टर को अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। तो चलिए यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं, इन क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, आइडेंटिफाई द कीज गिवन बिलो एंड राइट देयर फंक्शंस। देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे सिर्फ आइडेंटिफाई करके लिख रहा हूँ, आप इसका जो फंक्शंस है उसको मैं अलग से साइड में आपको भेज दूंगा आपके लिए। मतलब इंटर की, इंटर की का क्या वर्क है, इंटर की इज यूज्ड टू मूव द कर्सर टू द नेक्स्ट लाइन और न्यू लाइन, है ना। तो ये सारा चीज मैं अलग से पेज में लिख करके भेज दूंगा आपके लिए, ठीक है। सो अभी सिर्फ हम यहाँ पे आइडेंटिफाई करेंगे वो ये कौन सी कीज है, ठीक है। सो फर्स्ट इज इंटर की, ओके। और ये वाला क्या है, क्या है ये, स्पेस बार की, राइट, स्पेस बार की। एंड थर्ड इज, दिस वन इज कैप्स लॉक की। फोर्थ इज होम लिखा हुआ है, तो होम वाला कौन सा है, नाम लिखा हुआ है होम की, राइट। ESC की, ESC की का नाम क्या है, इसको हम क्या बोलते हैं, स्केप की, राइट, स्केप की। और ये डिलीट, नाम लिखा हुआ है पहले से ही, डिलीट की। ये वाला क्या है, एरो, राइट, ये एरो दिया हुआ है ना, तो ये एरो की। और ये है अल्ट, अल्ट लिखा हुआ है, तो अल्ट का फुल फॉर्म क्या था, अल्टरनेट, हाँ, अल्टरनेट की, राइट। ओके नाउ ये है मैच द फॉलोइंग, टर्न टू नेक्स्ट पेज, पेज नंबर 45, यहाँ पे देखेंगे मैच द फॉलोइंग। ये ए है, ये ए बी सी वाला जो लेटर होते हैं वो वाली जो कीज है उसको क्या बोलते हैं, सही में अल्फाबेटिक की, राइट। और उसके बाद नम लॉक की है, तो ये नम लॉक की है, नम लॉक लिखा हुआ है, दैट मींस ये नम लॉक की है, तो इसको यहां से मिला देंगे, ठीक है। ये होम की है, तो होम की को यहां से मिला देंगे, होम की। और ये है इंटर की, तो यहां मिलाएंगे, ठीक है, इंटर की। उसके बाद डिलीट की, ये वाला है डिलीट की, यहां मिला दीजिए डिलीट की, ठीक है। तो नाउ ये मिसिंग लेटर्स, यहाँ फर्स्ट क्या है, होम की, HOME, होम, KEY की, फर्स्ट इज होम की। सेकंड इज क्या है, ये BKSE, BAC के बैक, स्पेस की। सो BAC के बैक, SPACE, स्पेस, KEY की। नेक्स्ट इज आप खुद से जान रहे हैं, ये वाला तो बहुत इजी है, राइट, शिफ्ट की, SHIFT, शिफ्ट की, ओके। So now this is for all today's students. आज के लिए सिर्फ इतना ही, अगली वीडियो क्लास में हम लोग अगला लेसन देखेंगे, ठीक है। और बहुत जल्दी आप लोग का सेकंड यूनिट टेस्ट एग्जाम शुरू होने वाला है, सो तैयारी कीजिए अच्छे से। मैं उसका क्वेश्चंस वगैरह, नॉट क्वेश्चंस, मैं सिलेबस आपको भेज दूंगा, ओके। सो दिस इज फॉर ऑल टूडेज स्टूडेंट्स, सो कीप लर्निंग, कीप स्टडिंग एंड बी सेफ, हैव अ ग्रेट डे, थैंक यू फॉर वॉचिंग।